हेलो गाइस, वेलकम टू निर्मला किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी के गोलगप्पे। तैयार किए हैं जिसमें एक मीठा पानी है, एक नमकीन पानी है और एक हमने गोलगप्पे लिए हैं और आलू उबले हुए हैं, कट प्याज हैं इसमें। ये देखिए यम्मी यम्मी गोलगप्पे हैं। अब हम इनको सर्व करेंगे एक प्लेट में डालकर। आप भी घर पर जरूर ट्राई करना। यम्मी यम्मी गोलगप्पे खाने में बहुत टेस्टी हैं।